दोस्तों हम इधर पहुंच गए, ये देखिए हमने इधर रेस्ट किया कुछ टाइम के लिए। और देखिए सन्नी इन्होंने बहुत ही अच्छा गाना लगाया, गाना सुनिए। और देखिए धोनी उधर फोन चला रहे हैं। और ये देखिए राजन सोए हैं उधर। राजन आप इतने थक गए हो क्या? क्या हुआ आपको? अब माँ दी उसमें क्या शक्ल है वधी राजन का, ऊपर से। वो रोहित ने भी देखा, इन्होंने बनाई हुई वीडियो वही। तो आप उधर से आगे थे, आप दिखे नहीं थे इस वीडियो में? दिखे नहीं क्योंकि हम आगे आगे थे। हाँ, और सुशील गिर रहे थे। अच्छा अच्छा, 80 करने वाली वो कौन सी परमेश्वर